नमो लोये सौरियंतानम नमो लोये सौदानम नमो लोये सौवायरियान नमो लोये सौजायानम नमो लोये सौत्रिकावती सावनम ओंकार मिंदु संयुक्त नित्यं जयन्ति योगिनः कामदं औषधं च ओंकाराय नमो नमः मंगलं भगवानयो मंगलं भूतमोहिनी मंगलं कुंकुमधारी उजेन्द्रं सुमंगलं नमास्तुमहिस्थानाय स्वानुभूत्या चास्ति चित् स्वाहाय भवाय सर्वाणां कृपा निरुसन्निधाता प्रवचन सार भगवान कुंदकुंदाचार्य रचित प्रवचन सार तथा भगवान अमृत चंद्राचार्य रचित प्रवचन सार ने टीका तत्व प्रदीपिका अने जयसन आचार्य भगवान रचित प्रवचन सार ने टीका तात्पर्य वृत्ति एनो आधार लई अने आपणे स्वाध्याय करी रह्या छीए। प्रवचन सार ना स्वाध्याय में त्रीजो अधिकार चरणानुयोग सूचक चुलिका हेमा पेटा विभाग तरीके आचरण नो पेटा विभाग एनी गाथा 206 सुधी स्वाध्याय आपने पूरो कर्यो छे। आजे 207 थी शुरू करीए छे एटले आ अधिकार नी गाथा 7मी अने सळंग गाथा 207 एनो स्वाध्याय आजे आपने शुरू करीए छीए। गाथाना अनिवार्थमां कहे छे गाथाना उपोद्घातमां कहे छे के हवे श्रामण्यारथी आ बन्ने लिंगने ग्रहीने एटले के 205 अने 206 ए बे गाथानी अंदर बे लिंगनी वात करवामां आवी बहिर्लिंग अने अंतरंग लिंग। तो ए बन्ने लिंगने ग्रहीने अने आ एटले आटलू आटलू करीने श्रमण थाय छे एम भौतिक क्रियाने विशे एटले जे थई रही छे ते क्रियाने विशे बंधु वर्गनी विदाय लेवा रूप क्रियाथी माडीने એટલે 202 ગાથાની અંદર જે વાત કરી હતી ત્યાંથી શરૂ કરીને પેલા બધાની વિદાય લે છે તે બધી વાત, પછી ગુરુ વિશેની વાત છે, ગુરુને વિનંતી કરે છે એ બધી વાત, તો બંધુ વર્ગની વિદાય લેવા રૂપ ક્રિયાથી માંડીને બાકીની બધી ક્રિયાઓનો એક કરતા દર્શાવતા આટલાથી અર્થાત આટલું કરવાથી શ્રામણ્યની પ્રાપ્તિ થાય છે એમ ઉપદેશે છે। तो 207मी गाथा संस्कृत में आ प्रमाणे छे आदाय तदपि लिंगम गुरुणा परमेण तम नमस्कृत्य श्रुत्वा स्वव्रताम क्रियाम उपस्थितो भवति सश्रमण। तो 207मी गाथा ना अन्वय अर्थ में कहे छे परमेण गुरुणा तद अपि लिंगम आदाय परम गुरु वडे देवामा आवेला ते बन्ने लिंगने ग्रहीने तम नमस्कृत्य तेमने नमस्कार करीने सव्रता क्रिया श्रुत्वा व्रत सहित क्रियाने सांभळीने उपस्थितः उपस्थित आत्मानी समीप थयो थको स्वश्रमण भवती ते श्रमण थाय छे। सुके छे के परम गुरु वडे देवामां आवेला ते बन्ने लिंगने ग्रहीने तेमने नमस्कार करीने व्रत सहित क्रियाने सांभळीने उपस्थित आत्मानी समीप स्थित उपस्थित एटले आत्मानी समीप स्थित थयो थको ते श्रमण थाय छे। અનુસંધાન માં આ ટીકા છે એટલે એ રીતે કહે છે કે બંને લિંગને ગ્રહે છે, ગુરુને નમસ્કાર કરે છે, વ્રત તથા ક્રિયાને સાંભળે છે, વ્રતનું સ્વરૂપ અને કયા પ્રકારે એ મુનિને ક્રિયા હોય છે એ બધું ગુરુ પાસેથી સાંભળે છે
અને ઉપસ્થિત થાય છે. ઉપસ્થિત થયો થકો શ્રામણ્યની સામગ્રી પર્યાપ્ત થવાને લીધે શ્રમણ થાય છે તે આ પ્રમાણે. પર્યાપ્ત થવાને વિશે એટલે કે હવે જે આ વ્રત ક્રિયા વગેરે સાંભળ્યું અને પોતે પોતાની સ્વરૂપની સન્મુખ થયો થકો એ શ્રામણ્યની એટલે કે મુનિ થવાની જે આ સામગ્રી એની એને પર્યાપ્તિ થઈ એની પૂર્ણતા થાય સંપૂર્ણપણે પ્રાપ્ત કરી લે એમ પર્યાપ્ત થવાને લીધે શ્રમણ થાય છે. અને પછી એનો વિસ્તાર અમૃતચંદ્રાચાર્ય ભગવાને જે કર્યો છે તે આ રીતે છે કે પરમ ગુરુ પ્રથમ જ અરહંત ભટ્ટારક અને તે વખતે દીક્ષા કાળે દીક્ષા આચાર્ય સૌના પરમ ગુરુ તો અરહંત ભટ્ટારક એટલે અરિયંત પરમાત્મા છે. તીર્થંકર કેવળી ભગવાન એ આપણા પરમ ગુરુ છે. અને તે પછીથી આપણે જો આગળ વધીએ અને ગુરુ કહીએ તો ગણધર ભગવાન છે, આચાર્ય ભગવાન છે, ઉપાધ્યાય ભગવાન છે અને એવા સાતમે છઠ્ઠે ઝૂલતા મુનિરાજ એ પણ ગુરુ હોય. એટલે એ સાતમે છઠ્ઠે ઝૂલતા મુનિરાજ છે, આચાર્ય ભગવાન છે, ઉપાધ્યાય ભગવાન છે અને ગણધર ભગવાન એ બધા સાતમે છઠ્ઠે તો છે જ, પણ એ એ જે છઠ્ઠા ગુણ સ્થાને હોય તે વખતે એ ગુરુ તરીકે શિષ્યને ઉપદેશ આપે છે અને જ્ઞાન આપે છે. પણ દીક્ષાને માટે દીક્ષા આચાર્ય જે આચાર્ય છે એ દીક્ષા આપે છે. એટલે અહીંયા પહેલી તો ભગવાનની વાત લઈ લીધી, પ્રથમ જ અરહંત ભટ્ટારક અને તે વખતે દીક્ષા કાળે દીક્ષા આચાર્ય આ યથાજાત રૂપ દર્પણ આ યથાજાત રૂપ દર્પણાના સૂચક એમણે યથાજાત રૂપ ધારણ કર્યું છે. કોણે? ભગવાને અને દીક્ષાચાર્ય. એના સૂચક બહિરંગ અને અંતરંગ લિંગના ગ્રહણની વિધિના પ્રતિપાદક છે. એમણે તો આ બંને લિંગ ગ્રહણ કરેલા જ છે એટલે એ એના પ્રતિપાદક છે. અને આ જે શ્રમણ થવા આવ્યો છે એ રીતે યથાજાત રૂપ ને ધરે છે તો એના જે સૂચક બહિરંગ અને અંતરંગ લિંગ છે એને ગ્રહણની વિધિ કોણ કરાવી શકે? તો એવા આ દીક્ષાચાર્ય છે એ પ્રતિપાદક છે. એને એવા પ્રતિપાદક હોવાને લીધે વ્યવહારથી તે લિંગના દેનાર છે એટલે લિંગને દેનાર છે, દીક્ષા દેનાર છે. એ રીતે તેમના વડે દેવામાં આવેલા તે લિંગને ગ્રહણ ક્રિયા વડે સંભાવીને સન્માનીને એ જે ક્રિયાનો આદેશ ઉપદેશ જે આપે છે તેને એ ગ્રહણ કરે છે તો એ ક્રિયાને સાંભળી અને પછી સંભાવીને એટલે સન્માનીને એના તરફ અત્યંત સન્માનથી એ એને ગ્રહણ કરે છે એવી ક્રિયા ને એ પછી આરંભ કરે છે એ જ પ્રમાણે એ શ્રમણ થાય છે. અને એમાં વધારે આગળ વાત કરતા કહે છે કે તે લિંગને ગ્રહણ ક્રિયા વડે સંભાવીને સન્માનીને સામાન્યાર્થી તન્મય થાય છે. એટલે બહિરંગ લિંગ અને અંતરંગ લિંગ, તો અંતરંગ લિંગમાં પણ એ રીતે પોતે તન્મય થાય છે અને બહિરંગ લિંગ જે છે તે ચોખ્ખું 28 મૂળ ગુણ સહિત ચોખ્ખું દ્રવ્યલિંગ એ પાળે છે. પછી જેમણે સર્વસ્વ દીધેલું છે એવા મૂળ અને ઉત્તર પરમ ગુરુને, જેમણે સર્વસ્વ આપ્યું છે એવા મૂળ અને પરમ ગુરુને, મૂળ પરમ ગુરુ જે અરહંત દેવ તથા ઉત્તર પરમ ગુરુ જે દીક્ષાચાર્ય, તો તેમના પ્રત્યે અત્યંત આરાધ્ય ભાવને લીધે આરાધ્ય એવા પરમ ગુરુ અને આરાધક એવા પોતાનો ભેદ અસ્ત થાય છે. તો એની વાત લીધી છે અહીંયા કે મૂળ અને ઉત્તર પરમ ગુરુને, મૂળ પરમ ગુરુ અને ઉત્તર પરમ ગુરુને ભાવ્ય ભાવકપણાને લીધે પ્રવર્તેલા ઇતરેતર મિલનના કારણે સ્વપરનો વિભાગ જેમાંથી અસ્ત થઈ ગયો છે એવી નમસ્કાર ક્રિયા વડે સંભાવીને સન્માનીને ભાવ
स्तुति वंदनामय थाय छे। भाव्य भावकपणा ने लीधे आपणे भाव्य भावकपणा अर्थ समझ्या छीए के एम प्रवर्तेला इतरेतर मिलनना कारणे सो वर्णो विभाग जेमाथी अस्त थई गयो छे एवी नमस्कार क्रिया सो अने पर એવો કોઈ વિભાગ રહ્યો નથી એવી નમસ્કાર ક્રિયા એટલે પોતાનું શુદ્ધ સ્વરૂપ છે એવા શુદ્ધ સ્વરૂપના સ્વીકાર સહિત જે શુદ્ધ આત્માને સમયસારને નમસ્કાર કરે છે એ વડે સન્માનીને સંભાવીને ભાવ સ્તુતિ વંદનામય થાય છે। ભાવ સ્તુતિ વંદનામય એટલે ભાવ સ્તુતિમય અને ભાવ વંદનામય થાય છે। તો આજે આપણે અહીંયા સુધી આ ટીકાનો ભાગ રાખીએ છીએ। ટીકાનો શેષ ભાગ છે આપણે આવતી વખતે લઈએ। આજે હવે પૂજ્ય ગુરુદેવે આ ગાથા ઉપર જે વિસ્તાર કર્યો છે તેની શરૂઆત આજે કરીએ છીએ। પ્રવચન સુધા ભાગ નવમો પાના નંબર 119 ઉપર અહીંયા આ પહેલો પેરેગ્રાફ પૂરો થાય છે। તે પછીથી આ 205 અને 206 ગાથા પૂરી થઈ તે પછીથી ગુરુદેવ ઉપોદઘાતને સમજાવે છે। અબ શ્રામણ્યાર્થી સાધુપના સાધકપના અનુભવપના વિતરાગપના ઉસ્કા અર્થી ત્યાંથી શરૂ કરી અને ગુરુદેવ આપણને એ સમજાવે છે। અબ શ્રામણ્યાર્થી સાધુપણા સાધકપણા અનુભવપણા વિતરાગપણા ઉસકા અર્થી ઇન દોનો લિંગો કો ગ્રહણ કરકે દોનો લિંગો ગ્રહણ કિયા વ્યવહાર ભી ગ્રહણ કિયા લિંગ ગ્રહણ કિયા દેખો પહેલા કોણ કે દોનો લિંગો ગ્રહણ કે એમ લખ્યા તો ઉસમે ક્યા આયા દોનો લિંગો એક સાથ ગ્રહણ કિયા કરણાંગો કે ગ્રહણ ક્રિયા કરના હૈ લિંગો ગ્રહણ કરના હૈ અને પર્યાય માં ભાવ કો ઉસકો ગ્રહણ કરના હૈ જાનના હૈ જાણો થાય છે ને સમજ ને આયા નહીં વ્યવહાર ગ્રહણ કરના એસા કહેને દોનો લિંગો કો ગ્રહણ કરકે જો પહેલા પેરેગ્રાફ મેં યથાચિત કહા દૂસરા મેં જો યથાજાત ભાવ કહા દો કો ગ્રહણ કરકે और इतना इतना करके श्रमण होता है इस प्रकार भौतिक क्रिया होने क्रिया बंदूक रख से विदा ये भी क्रिया लिया लिया पहले से विदा लेने रूप क्रिया से लेकर से सभी क्रियाओं का एक कर्ता दिखलाते हुए वो जात का भाव है परिणमन है एक जात का कर्ता दिखेगा इतने से इतना करने से श्रावण की प्राप्ति होती है यह उपदेश करते हैं। बस है साफ आता है आदाय तम पिलिंगम गुरुणा परमेण तम सीता सोचा सवयम किरियम उठिलो हुई सो श्रमणो ગ્રહી પરમ ગુરુ ગ્રહી પરમ ગુરુ દીધેલ લિંગ નમસ્કરણ કરી તે મને વ્રતને ક્રિયા સુન થઈ ઉપસ્થિત સમજે ઉપસ્થિત થાય છે મુનિરાજ એ જ્ઞાન યોગ નું કથન પણ અલૌકિક અમારા પંડિતજી લખતે હૈ પહેલે હિંમતભાઈ કે ઓહો નિશ્ચય ને રહેવાની સંધિ પૂર્વક એસી બાત કઈ મુકુંદા ચા શિવા હે અમૃતમ એટલે માં મૈં શિવાય એસી બાત ભી જે હૈ સમજ આયા જીવનમાં દર્શન કરીને કે જૈસી હૈ
ऐसी चारित्र की योग्यता की पर्याय में कितना राग नहीं इतना ऐसी चीज है। कहीं पर उसमें न्यून अधिक ने विपरीत हो जाए तो वस्तु का स्वरूप बिगड़ जाता है, सुदम हो जाए मानदे में ऐसी बात है। ठंडा नहीं धार एवा वितराग का मार्ग है भाई, दुख नहीं हो सुख रूप परमात्मा परमेश्वर का पंथ, परमेश्वर होने का मार्ग, परमेश्वर सिद्ध पद होने का मार्ग की बात चलते हैं ना साधु पद इसलिए संजन संज्ञानचारी मुख्य मार्ग हो ऐसा पद की आ भूमिका में ऐसी दशा होती है। द्रविलिंग ने भावलिंग क्यों बात किया उससे विरुद्ध होता नहीं, विरुद्ध हो तो द्रविलिंग ने भावलिंग विरुद्ध हो तो इस सच्चा है नहीं। आया इतना इतना इनमें से अभी नहीं तत्पश्चात सुना होने का इच्छुक दोनों लिंगों को ग्रहण करता है क्या है नहीं, गुरु को नमस्कार करता है वंदन करता है, गुरु को पहचान आ गई थी पहली गुरु कैसा है इसका उसके पास जाते हैं, व्रत तथा क्रिया को सुनता है भावी नहीं गिनती बात करें बड़ी पास व्रत ने क्रिया सुन सुन आया व्रत ने क्रिया को सुनता है कैसा है व्रत कैसी क्रिया गुरु फरमाते हैं ऐसे बराबर सुनते हैं अरे और उपस्थित होता है हाजिर होता है शुद्ध तथा उपस्थित होता होगा श्रमण की सामग्री पर्याप्त साधु की सामग्री परिपूर्ण होने से श्रमण होता है बस आंख में होता है तो पहली बात तो करे थे ऐसे ये ना कहते यहाँ साधु होता है भावलिंग और द्रविलिंग का निमित्त संबंध से यथात्मा है ऐसा यहाँ साधु होता है छठा है बात सप्तमी की विशेष छठा में आ बात चलती सुनना है ना सुनते है ना कर रहे नादा हो गया पहले हाँ छठा पहले पांचवें चौथे चौथे और पांचवें क्या निकल रहा है वस्त्र अभाव हो गया वस्त्र का छठा गुण रहे वस्त्र का अभाव न हो रहे नहीं वो भी कहते हैं कितना छठा में कितना समय लगता होगा ये बात पौनी सेकंड के अंदर कितनी सब बात गुरु वगैरह की बात सातवां छठा सप्तम बहुत बात आते हैं ना छठा सातवां बहुत बार आते हैं अजी चालू छठा सातवां हुई पहले नहीं बात करते बात ऐसी ले लें आप कुछ है कपड़ा चौथे पांचवें छूट जाते हैं जब अंगीकार कर ऐसा मना बता कपड़ा छूट गया है छठे गुणस्ता ने कपड़ा छोड़ना ऐसा है नहीं इसे जाएगा क्या कहते हैं देखो साधु होने की जिसको भावना है तो कैसी कैसी क्रियाएं वो करते हैं और उसकी पदवी के युद्ध कैसा राग का अभाव है और कितना राग का भाव है वो बात बताते हैं एकला भेद चैदानंद स्वरूप उसमें तो कोई लेन देन भी आश्रय करने लायक नहीं पर ऐसा होने पर भी पर्याय में विवेक होता है आया दर्शन अंतर का आश्रय से हुआ तो उस समय में एक कषाय मिथ्यात का अभाव हुआ
हालांकि तीन कसाय का भाव है, इतनी चारित्रवंत हो गया पूर्ण केव ज्ञान हो गया ऐसा नहीं आया। हो गया था ना पहले सुना था ना, नग्न होकर पोखरी में गए लता धो गई सुना सुना था, नग्न फिरे पोखरी करके नगन जवाब नगन ऐसे नगन नहीं, अपना अंतर में राग की गांठ का नाश कर स्वभाव का भान होता है निधि का जो अनुसार निधि निधि का नहीं होने के लिए वो धर्मी को जिसको धर्म प्रकट हुआ है मैं तो ज्ञान ज्योति चिदानंद आत्मा हूं ऐसा अंतर में अनुभव सम्यक दर्शन में आया है उसकी पास दृष्टि की अपेक्षा है ना, दृष्टि में तो रागे नहीं विचारे नहीं भेदे नहीं कुछ है नहीं, तो अभेद चिदानंद आत्मा है ध्रुव अखंड अभेद, उसमें श्रद्धा सौंटती है बस वो पर्याय को भी गिनते है। समझ में आया, सम्यक दर्शन एक चीज है कि अपना ध्रुव अभेद चिदानंद भगवान और ऊपर दृष्टि होते हैं पर्याय भी गौण हो जाए, राग की तो बातें क्या न संयोग की निमित्त की तो ऐसा होने पर भी जब ये साधु होने भाव करते हैं तो इसमें पर्याय में किस किस प्रकार का राग होता है और निमित्त में कैसा कैसा संबंध रहता है उसकी बात करते हैं। आया उसमें साधु पद लेने की भावना है क्या कैसा होता है वो कहते हैं देखो यहाँ हो जाए अपने टीका से लिए ना पहला वह इस प्रकार से क्या आए चार लिखे ने दूसरे साथ है ना चार लिखे आगे तो कहते हैं जिसको आत्मज्ञान है आत्मदर्शन है वो साधु पद अंतर वितराग दिशा प्रकट करने की जिज्ञासा है जो मुक्त का खास साक्षात कारण है, परमानंद की दशा का साक्षात कारण चारित है। आया ये चारित्र अंगीकार करने वाला परम गुरु प्रथम अरहंत भटारक ऐसे लिया देखो तो पंचम का है मन तो भी सामान्य बात फिर कहें अरिहंत परमात्मा त्रिलोकनाथ तीर्थंकर जी विराज से हो तो उसकी पास जाते हैं। तो आया अरहंत भटारक तरण काल तरण लोक का जिसको ज्ञान है और भटारक पूज्य है समझ में आया, तीन काल तीन लोक का जीव है उसको पूज्य है और उस समय दीक्षा काल में दीक्षाचार्य क्या को दीक्षाचार और छद ये यथा जात रूप धरत्व के सूचक क्या कहते हैं अंतर में वितराग दशा प्रकट हुई जैसा आत्मा है ऐसा वितराग सुना प्रकट हुआ उसका सूचक बहिरंग ने अंतरंग लिंग के ग्रहण की विधि के प्रतिपादक होने से ये वो ज्ञानी परमात्मा उनका दीक्षा गुरु ये दीक्षा गुरु कौन परम ज्ञानी पद्म समझे तुरंत कषाय का अभाव है सब पहले आ गया है ऐसा गुरु ने कहा वितराग हरियाणा उसकी पास यथा जात रूप धरत के सूचक वितरागता हुई है उसका सूचक बताने वाला बहिरंग निग्रंथ दशा नग्न दशा और
अच्छाई मूल गुण का विकल्प बहिरंग है, अंतरंग बहिरंग लिंग है, अंतरंग वितराग भाव रूपी लिंग है। स्वसंवेदन की प्रचुर आनंद की दशा का वेदन वो अंतरलिंग है। ये ग्रहण की विधि के प्रतिपादक होने से, देने की विधि का प्रतिपादक का तीर्थंकर हम भगवान का व्यवहार से लिंग के देने वाला है। देखो व्यवहार से भाव लिंग ने द्रव्य लिंग व्यवहार से दिया, निमित है ना, निमित निमित है, प्रथम है। जब मुनि को अंतर में आनंद सहित की वितराग दशा प्रकट होती है, तब बहिर्नंग पर निग्रंथन अच्छा मुन का विकल्प होता है, उसमें देने वाला तीर्थंकर के भिक्षाचार निमित है, तो व्यवहार से उसने दिया ऐसा कहने में व्यवहार से दिया का अर्थ क्या, प्रकाश में कहा नहीं, बस नहीं निमित का ज्ञान कराने को है, आया निमित कौन था उसको ज्ञान कराने का है। व्यवहार कहते हैं दिया कैसा नहीं, कौन निमित कौन था देने वाला मैं समझाने विधि, उसका ज्ञान कराने को बात कहते, उस लिंग के देने वाले इस प्रकार उनके द्वारा दिए गई। देखो सर्वज्ञ परमेश्वर परमात्मा अनकालिक्षा गुरु उसके द्वारा दिए गई अज्ञानी आदि दिए गई ऐसा है नहीं, निमित्त मापन ऐसा है हम कहते हैं, समझ में आया है। आत्मा की तो अनंत शक्ति है, ऐसा निमित्त ऐसा ही होता है, उसमें क्या काम है, वो कहते हैं निमित्त तो सर्वज्ञ परमात्मा का भाव लिंग संत वो ही निमित्त होता है देने में, नया देने में नाम निमित्त। कहते ना देशानुभूति का प्रश्न चलते है ना, देशानुभूति तो इतनी पराधीनता क्या आत्मा को, आया पराधीनता नहीं उसकी, जब अपने अनुभव सम्यक दर्शन प्राप्त की योग्यता में लायक हो तब ज्ञानी की वचन की निमित्ता उससे देशना लब्धि आती है, पर वो देशना लब्धि तरफ लक्ष्य है न सम्यक दर्शन पाते ऐसा नहीं आया, पर कोई अज्ञानी का निमित्त है न सम्यक दर्शन पा जाए ऐसा नहीं, एम सिद्ध करना है आया। मिथ्या दृष्टि हो उसके पास उद्देश्य मिला उसको तो उसने दर्शन हो जाए उसकी, उसके इतना आत्मा की ताकत है तो हो जाए ऐसा नहीं हम कहते हैं, समझ में आया। शायद संकित होता है कुछ केवल तीर्थंग होता है, पर उससे होता है ऐसा नहीं, पर होता है तब ऐसा निमित्त न हो ऐसा नहीं, तो शास्त्र संकित होता है होता है तो अपने से उस समय में सामे निमित उसका ज्ञान कराना, ये कहे नाना चाहे सब केवल इन तीर्थन करना हो तो हम भी हमारे कारण करता है, हाँ तीर्थंग होने वाला जीव हो तो संकित हो नरक में दे हो न्याति निकले तब तो शायद संकित जब पाम है तो अपने से पाम थे, समझ में आया। संकित है साइक को संसानिक राजा साइक को लेकर दिए तो साइक संकित है, जब आएगा नहीं होगा बाल ज्ञान के बाद ज्ञान होगा बारह का संकित है ही,
हमको संकित वाला तीर्थंकर गोत्र बांध के नर्क में गई से तीर्थंकर हुआ तो समित लेकर निकलते हैं और वो तो कोई समित में तो पाते नहीं, उसको समित है नहीं। वो जब मुनि होगा और उसका बाल बाली हुए बाल उनका ज्ञान होगा अपने से खाए समित पाए जाए में आया हा अंदर स्वतः हो जाता आया। कौन कोई कहे दूसरा को भी ऐसे हो जाए ऐसा नहीं, कौन उससे नहीं हुआ निमित्त से होता है ऐसा भी नहीं। कृष्ण जी ऐसा विकराल का मार्ग है, ऐसा कहीं पर आदि वही करवेर करने जाएगा तो वस्तु की दृष्टि यथा नहीं रहेगी। देखो यहाँ कहते हैं कि परम गुरु ये ग्रहण की विधि के दिया इनका है ना, इस पर उनके द्वारा दिए गए अरे संत ने दीक्षा गुरु मुनि महा भावलिंगी संत है आनंद कन्न में झूलने वाला उसको निमित है उसको दीक्षा देने में एम कहते हैं। जैसा देशना लब्धि में ज्ञानी ही निमित है तो ऐसा आत्म भावलिंग देने में द्रव्यलिंग में भी ज्ञानी ही निमित है भावलिंग वो देते है। आया हम तो भावलिंगी साधु पास द्रव्यलिंगी अनंत हुआ मिथ्या दृष्टि तरीके समझे अंदर से भावलिंग प्रगट किया नहीं, भाव साधु था उसका गुरु भावलिंगी दिखा लिया तो अपना ने अंतर में अनुभव किया नहीं तो पाया नहीं। पर पाते हैं तब उसको भाव लेंगे साधु निमित्त है उपदेश देने में। आंधा इसलिए आप बता न्याय से समझे नहीं नहीं शांत ले जाए तब उसकी दृष्टि में सत्य की खबर नहीं। हम कहते देखो करणन युग की विधि में कैसा निमित्त है वो निमित्त पाते हैं अपने की पर्याय तो होती अपने से पर से होती नहीं। पण कहते हैं कि उनके द्वारा दिए गए ऐसा अरिहंत और निग्रंथ विद्राज के द्वारा दिए गए नाम निमित हुआ लिंगों को ग्रहण क्रिया के लिंगों को ग्रहण क्रिया के द्वारा संभावित सम्मानित करके एक रीति बहुमान से लिया श्रमणर्थी कन्मय होता है अंदर में तन्माए और वो आसन अंदर ध्यान में तन्माए नीत में नीत तरफ का जो सुनने का विकल्प था वो भी रहते नहीं। समझ में आया रजिता का विशेष આજનો સ્વાધ્યાય અહીંયા સુધી રાખીએ છીએ 207 ગાથાનો વધુ વિસ્તાર આપણે આવતા સ્વાધ્યાયમાં લઈશું।